एंड यू नो आई थिंक मैरिज और नो मैरिज नथिंग शुड स्टॉप यू फ्रॉम डूइंग वट एवर यू वॉन्ट टू डू इन योर लाइफ एंड दैट्स हाउ आई हैव बिन. जो भी मेरे पास बात करने आता था वो कहता था निधि, बस निधि नाम लिया एंड आई वाज लाइक डर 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 डर, आंसू बहना शुरू हो जाते थे मेरे. टेंशन होती है यार, प्रोडक्ट्स नहीं बिके तो क्या होगा. ही इज़ लाइक वीर तुम बड़े चलो, दैट इज़ हाउ ही इज़. सो आई डिवाइडेड एंड आई वाज लाइक डर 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 डर. गाइज व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू माई चैनल. कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग सब लोग सेफ हो और घर पर हो. आज का जो वीडियो है ना, ये बहुत ही ज़्यादा पर्सनल होने वाला है बिकॉज आई आस्क यू गाइज ऑन इंस्टाग्राम टू आस्क मी क्वेश्चन अबाउट माई जॉब, माई स्कूल लाइफ एंड यू नो यूट्यूब एंड बिजनेस, लाइक सब कुछ, एवरीथिंग रिलेटेड टू माई वर्क लाइफ. एंड आई गॉट अ लॉट ऑफ क्वेश्चन और कुछ चीज़ें काफ़ी ज़्यादा पर्सनल हैं. Especially a lot of you guys wanted to know about my married life, like how I got married and all of those things. तो उस चीज़ को भी थोड़ा सा address करूँगी मैं आज इस video में. I am sitting barefaced for a reason because last video में जब मैंने अपना gift unboxing video किया था, I literally wore no makeup and I just did it like that. That was because I was on time crunch. आज मेरे पास time crunch नहीं है, but I feel that yeah, being a makeup channel, I am supposed to be prim and polished, but that's not always the case. You know, you should embrace the way you are. I am very, very comfortable in my skin and that is what I want to show you guys. Irrespective of aapki kya insecurities hain. Like for me, I think my dark circles are my biggest insecurities. But do I care about what people think about my dark circles? No. So that is why I decided ki aage se jo bhi main Q&As karungi, I will sit barefaced. I just wanted to be as up close, as personal, as raw as possible. So yeah, that was my purpose of not wearing makeup, however I could have. But yeah, that was a long intro. I will now get started with a lot of questions that you guys have sent me on Instagram and I am so excited to answer all of them. I've written all of those down. So bahut sare questions hai. And this video is going to be very, very long. So make sure ki aram se chai, coffee, nashta, khana wana lekar baitho. So that, you know, you enjoy your snack and while you're just watching this. So without further ado, let's get started. But aage badhne se pehle, subscribe kar dena, bell button pe hit kar dena. Also make sure to follow me on Instagram. My handle is nidhi.167. Let's get started. By the way, I'm sitting with my lassi. And if you guys don't know, I'm enjoying my lassi these days. Bada maza aata hai. So I've divided this video into 5 parts, including family, mera school, you know, college life, my job, YouTube and my business. So ye 5 cheezon ke bare mein main discuss karungi. Timeline ko bhi usi hisab se divide kar dungi. So you want to skip to any specific part, you can skip to it. So jo pehla question hai wo ye tha ki 11th 12th mein aapka subject kya the and you know engineering ki preparation jo hai wo aapka decision tha ya fir aapke parents ka. So 11, 12 में मैंने PCM चूज़ करी थी, दैट वॉज टोटली माई चॉइस. माई फादर एक्चुअली वॉन्टेड मी टू प्रिपेयर फॉर सिविल सर्विसेज, विच आई डिड लेटर ऑन बाय द वे, दो मैंने एग्जाम कभी नहीं दिया, बट स्टिल. सो मेरे पापा चाहते थे मैं सिविल सर्विसेज की तैयारी करूँ एंड दैट इज़ वाई लाइक ही वॉज लाइक ओके विद एनी सब्जेक्ट इन 12th. मैं अपनी फ्रेंड्स के साथ में रहना चाहती थी, सो माई फ्रेंड शी वॉज लाइक अ वेरी क्लोज फ्रेंड, शी डिसाइडेड टू गो फॉर यू नो प्रिपेयरिंग फॉर IIT JEE, क्योंकि उसका बड़ा भाई भी वही तैयारी कर रहा था. एंड सो आई थॉट ओके दिस लुक्स फाइन, तो मैं PCM ले लेती हूँ. वैसे भी मेरे को 9th 10th में मैथ्स अच्छी लगने लगी थी, टिल 8th आई डेंट लाइक मैथ्स, बट 9th 10th में आकर के मुझे मैथ्स काफ़ी अच्छा लगने लगा था. सो आई थॉट कि कितना ही डिफिकल्ट होगा, तो 11th 12th में आई डिसाइडेड टू टेक PCM, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ्स. बट लिटिल डिड आई नो कि 12th की मैथ्स इज़ अ टोटली डिफरेंट बॉल गेम एंड फिजिक्स केमिस्ट्री तो और भी माशाल्लाह है. सो 11th 12th इज़ प्रिटी डिफिकल्ट, लाइक डोंट अंडर एस्टिमेटेड. 11th 10th तक की पढ़ाई बहुत आसान होती है, बट 11th 12th की पढ़ाई आई थिंक मेरी लाइफ की सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट पढ़ाई थी. सो वॉट वी डिड वॉज कि मैं झांसी में रहती थी उस वक्त, तो झांसी में
देयर वॉज ओनली वन कोचिंग आई गेस, थी और भी, बट दिस वॉज अ वेल नोन कोचिंग, इट्स वॉज कॉल्ड इम्पैक्ट. तो उसी साल, दिस इज़ अराउंड 2004 की बात है ये, तो उसी साल इम्पैक्ट ने एक डिफरेंट प्रोग्राम लॉन्च किया था, इट वॉज कॉल्ड SGB सक्सेस गारंटी प्रोग्राम. एंड उसके अंतर्गत वो लोग क्या करते थे, दे वुड सिलेक्ट, लाइक एक एंट्रेंस टेस्ट होता था, दे वुड सिलेक्ट स्टूडेंट्स, एंड उन स्टूडेंट्स को वो इंस्टेड ऑफ टीचिंग देम इन देयर कोचिंग, उन्होंने एक स्कूल में एनरोल करवाया. आई थिंक ये कोटा वाला, कोटा में भी कुछ कुछ ऐसे होता ना, तो 11th-12th में उन्होंने स्कूल में एनरोल कराया. तो हमारी स्कूल की क्लासेस और कोचिंग की क्लासेस एक साथ स्कूल टाइम में होती थी, जिससे कि हमको आफ्टर स्कूल है यानी कि 1:30-2:00 के बाद फुल डे मिले टू प्रिपेयर फॉर आर एग्जाम्स, फॉर JEE, फॉर AIEEE. AIEEE का शायद नाम बदल गया उस टाइम पे, ऑल इंडिया इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम जो NITs के लिए होता था उसको AIEEE बोलते थे. सो हमको टाइम मिल सके. सो 11th आई डिड फ्रॉम झांसी एंड आई स्टडीड इन अ स्कूल कॉल्ड MLM. तो वहाँ पर हमारी क्लासेस जो होती ना, इंग्लिश और हिंदी के अलावा, इंग्लिश हिंदी एंड कंप्यूटर साइंस के अलावा, बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की क्लास कोचिंग वाले टीचर्स लेते थे, एंड बाकी क्लासेस जो होती थी वो हमारी स्कूल के टीचर्स लेते थे. एंड आई थिंक दैट इज़ सच एन अमेजिंग इनिशिएटिव, बिकॉज बच्चों का बहुत टाइम, लाइक फॉर मी आई वॉज वेरी हैप्पी विद द होल इनिशिएटिव. एंड ऑनेस्टली मेरे को रियलाइज़ भी तब नहीं हुआ, रियलाइज़ मुझे तब हुआ जब मैं नेक्स्ट ईयर पापा का ट्रांसफ़र भोपाल हो गया. तो हम जब भोपाल गए तो वहाँ पर मुझे सेपरेट कोचिंग क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ी. एंड अभी स्कूल अलग है, कोचिंग क्लास अलग है, तो लिटरली दिन में टाइम ही नहीं मिलता था. एंड आई यूज़ टू बी सो एग्जॉस्टेड, तो सुबह स्कूल जाओ, फिर शाम को कोचिंग जाओ, फिर पढ़ाई कब करे बच्चा. तो येस, इट वॉज़ डिफ़िकल्ट 12th स्टैंडर्ड में. एंड क्योंकि वो 11th और 12th मेरे अलग अलग बोर्ड्स थे, आई वॉज़ 11th में मैं ISC बोर्ड थी, 12th में मैं MP बोर्ड थी, तो अलग अलग बोर्ड्स, अलग अलग पढ़ाई, उसकी वजह से मेरा काफ़ी नुकसान भी हुआ. एंड येस, आई डिड गिव JEE, बिकॉज किसी ने मुझसे पूछा था कि मैंने JEE की प्रिपरेशन करी कि नहीं करी. मैंने की थी उस टाइम पे. JEE में सिर्फ एक ही एग्ज़ाम होने लगा था, आई बिलीव, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. तो वो ऑब्जेक्टिव टाइप का, ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव मिक्स करके उस साल उन्होंने कुछ तो भी एक्सपेरिमेंट किया था. एंड ऑल्सो दे लिमिटेड द अटैम्प्ट्स, तो दो ही अटैम्प्ट्स कर दिए थे उन्होंने शायद. तो इस वजह से देर वॉज़ अ लॉट ऑफ कॉम्पिटिशन इन माई ईयर. एंड पीपल जो कि 3-4 साल से या 2-2 साल से प्रिपेयर करे थे, दे ऑल्सो टुक अप एनी कॉलेज जो उनको मिला था उस वक्त. सो आई ऑब्वियसली डिडंट क्वालिफाई फॉर JEE एंड AIEEE, बिकॉज मेरा AIEEE का एग्ज़ाम बहुत ही गंदा हुआ था, बहुत ज़्यादा गंदा हुआ था. JEE का एग्ज़ाम वॉज स्टिल बेटर. आई ऑब्वियसली डिडंट रैंक एनी वेयर दोनों में ही, बट आई गॉट अ गुड रैंक इन UPTU. UPTU इज द एग्ज़ाम फॉर उत्तर प्रदेश का इंजीनियरिंग एग्जाम्स जो होते थे. उस टाइम पे इतनी यूनिवर्सिटीज़ नहीं होती थी, अभी तो एवरी इंजीनियरिंग कॉलेज हैज़ टर्न इनटू अ यूनिवर्सिटी. उस टाइम पे देवर मोस्टली कॉलेजेस. सो आई गेव माय UPTU. आई स्टिल रिमेंबर आई रैंक्ड अराउंड 16,000 समथिंग इन माय UPTU एंड आई गॉट BBD NITM, विच इज़ बाबू बनारसी दास नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी. एंड I opted for information technology there. However, at my rank and girls quota लगा करके I could have got civil engineering या mechanical engineering in HBTIE, and HBTIE is actually, you know, the government college, very good, Lucknow College of Engineering. But little did I know कि मैं second year में अपनी branch change करा सकती हूँ. I would have opted for the government college, but ठीक है, वो ये ना कि पता नहीं होता. But yeah, if you guys also don't know, आप first year में कोई भी branch ले सकते हो and just maintain a good record और अच्छे मार्क्स, तो आप सेकेंड ईयर में जा करके अपनी ब्रांच चेंज करवा सकते हो. एंड एनीवेज, फर्स्ट ईयर में तो सब लोग एक ही सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, लाइक ऑल द ब्रांचेस हैव द सेम करिकुलम, सेम कोर्स. तो इट डजेंट मैटर सेकेंड ईयर में, आफ्टर थर्ड सेम यू कैन चेंज योर स्ट्रीम एंड गो टू लाइक चेंज टू वट एवर यू वॉन्ट टू. सो अ लॉट ऑफ माई फ्रेंड्स डिड चेंज. कुछ लोग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से क्या बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में आए, कुछ लोग मैकेनिकल से सीधे कंप्यूटर साइंस में आए. माई ओन रूममेट, शी वॉज इन टू मैकेनिकल इंजीनियरिंग एंड सेकेंड ईयर में उसने स्विच करके IT में आ गई थी. सो या अगर आपको अच्छा कॉलेज मिल रहा है, जस्ट गो फॉर इट एंड सेकेंड ईयर में अपना स्ट्रीम चेंज करा लेना. सो उसके बाद आई गॉट अ क्वेश्चन कि मेरा कैंपस प्लेसमेंट कैसा हुआ था. सो इन 2010 मैंने 2010 में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, BTech कंप्लीट किया. तो 2010 में
इफ़ यू गाइज रिमेंबर, मतलब आई नो मोस्ट ऑफ माई ऑडियंस इज़ वेरी यंग, बट 2008 में एक बहुत ही तगड़ा वाला रिसेशन आया था, बहुत ही बुरा हुआ था. एंड उस टाइम पे देर वर नो जॉब्स लिटरली फॉर हमारे सीनियर बैचेस के लिए, तो कोई कैंपस प्लेसमेंट आया भी नहीं था. आया भी थे तो शायद एक या दो ही कंपनी आई थी. एंड फॉर अस वी वर वेरी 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 स्केप्टिकल कि हमारा प्लेसमेंट होगा भी कि नहीं होगा. एंड मोस्ट ऑफ माई बैचमेट्स एक्चुअली गॉट प्लेसमेंट बाहर निकल के, लाइक एक साल के बाद वेन थिंग्स गॉट इवन बेटर. तो तब मिला एंड सेम वॉज माई सिचुएशन. एंड इनफैक्ट मैंने तो मन में मना लिया था कि अगर मेरे को प्लेसमेंट नहीं मिलेगा, वट आई विल डू इज़ आई विल डू एम टेक एंड आई विल डू, यू नो, मैं पूरा वो एजुकेशन वाली लाइन में चली जाऊंगी. सो माई प्लेसमेंट स्टोरी, सबसे पहला कंपनी जो हमारे कैंपस पे आया था इट वॉज इंडियन आर्मी. एंड आई वॉज सो हैप्पी बिकॉज आई क्वालिफाइड द रिटन, आई क्वालिफाइड द JD, which was good, which was very very motivating for me कि मैंने GD qualify कर लिया. and then there was a personal interview round में I was disqualified because I was married and also मेरी eyesight में defect है because I can't see through one of my eyes, like I can but वो by default 6x60 है and there is nothing I can do, like मैं correct भी नहीं करवा सकती उसको. and I think this is like बचपन का ही defect है because as far as I can go मेरे को अच्छे से याद है कि I cannot see मेरी right eye से. आई कैन लाइक फिगर आउट थिंग्स बट आई कैन नॉट रीड, और मैं चीज़ों को पहचान नहीं सकती इफ़ आई हैव टू सी जस्ट थ्रू माई राइट आई. तो इस वजह से आई ऑलवेज न्यू कि मैं ऑब्वियसली इंडियन आर्मी में या फिर फॉर दैट मैटर किसी भी डिफेंस फोर्स में नहीं जा सकती बिकॉज ऑफ माई आई साइट. सो आई टोल्ड देम सी आई एम मैरिड एंड आई हैव आई साइट इशू, तो आई नो आई कैन नॉट मेक इट बट दिस इज़ अ बिग अकम्पलिशमेंट. आई लिटरली टोल्ड दिस टू माई इंटरव्यू एंड इट वॉज नाइस मीटिंग यू एंड ऑल दैट एंड आई जस्ट केम आउट एंड ही वॉज लाइक ओके, इट वॉज रियली ग्लैड टू लिसन टू यू इन योर GD. मतलब ही वॉज एक्चुअली क्वाइट इम्प्रेस्ड बाय माई GD राउंड. सो दैट वॉज अ रियल रियल बिग अचीवमेंट एंड वेरी हैप्पी मोमेंट फॉर मी. देन उसके बाद आया इन्फी. After Indian Army came Infosys. तो Infosys में there is a written interview. Then उसके बाद वो interview लेते हैं. So written interview में obviously पूरा college बैठा था and you know you do help your friend. So I was also helping my friend and I was caught. Me and my friend, we both were caught and I literally cried because getting into Infy was kind of a dream for me and it just got shattered because I was helping somebody else. So yeah, I couldn't make it to Infy, though I would have loved to, but yeah, I couldn't. Then uske baad Birla Soft came to Lucknow College of Engineering. So ab mera college Lucknow mein tha and Lucknow College of Engineering is a government college, to wahan par aaya Birla Soft. And our college was also invited. Now I have known Birlasoft from a senior जो कि placement हुआ था and he was like Birlasoft में हो गया है हमारा and the packages इतना इतना, it's not too much but it's okay, ऐसे करके उन्होंने हमें बताया था. and जब मैं college से जब भी मैं घर जाती थी, like अपने husband यहाँ नोएडा आती थी, तो मैं हमेशा गाज़ियाबाद में उतरती थी और वहाँ से वो मुझे pick करते थे and हम हमेशा Birlasoft के सामने से निकलते थे. so I always used to think यार ये भी company अच्छी है, इसमें हो जाए मेरा, because my husband was already in Noida, so अगर same जगह पर हो जाएगा would be so much easier for us. and you know, destiny, I strongly believe in destiny from that point onwards because maine Cognizant ka bhi diya. I was rejected in HR round, like I was like what, HR round mein reject kar diya mujhe. I cleared the written test, then I cleared the technical round, but I was thrown out in HR round. I was like what, Cognizant mujhe Hyderabad bheja. But I think it was all destiny and that is why I got into Birlasoft. And that day was, oh my god, it was amazing. So Birlasoft Lucknow College Birlasoft Lucknow College of Engineering mein aaya tha. To hum wahan par gaye, we gave our written test. I qualified, a lot of my friends also. Then uske baad hamara interview round hua and I was well prepared. And I mean the interviewer asked me only those questions जो मुझे आता था and I was like धड़ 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 धड़. then हमारा HR round हुआ, तो HR round में मैंने उनको बताया कि I'm married and I'm studying and मेरे अच्छे marks हैं and I also got through and she was very impressed, like she was very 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 impressed. तो बस इस वजह से I got selected in Birlasoft and then उसके बाद मैंने किसी और का interview दिया भी नहीं. and I like मैंने दिया भी तो companies were in Gurgaon और दूसरी cities में, which was not feasible for me to go because मैं already long distance में थी अपने husband के साथ में. तो since last 3 years, तो I took up Birlasoft की job and I joined Birlasoft and that was my
joining story, and I think it was a fun experience at BuildASoft. I worked there for 6 years until I left the job, and it was the best time of my life. Like, I enjoyed my job very much. So let's move on to my job part now. Sometimes you don't have choices. Sometimes it's just whatever is in front of you, you take it up. I loved my job, as I mentioned, and main continue karna chahti thi because I was actually doing very good. So initially, mere husband actually Java mein hai, and I also always wanted to be Java developer only. And but jab maine BuildASoft join kiya, to I got .NET. To .NET mein na meko maza nahi aa raha. Programming karna itna mushkil nahi hota because it's always like लॉजिक तो सेम ही रहेगा ना, इट्स जस्ट दैट कीवर्ड्स एंड कमांड्स चेंज हो जाते हैं. सो मेक श्योर कि अगर आप हो, डोंट फोकस ऑन अ लैंग्वेज, इंस्टेड फोकस ऑन हाउ यू कैन इम्प्रूव ऑन द लॉजिक्स ऑफ बिल्डिंग अ पर्टिकुलर प्रोग्राम. सो लॉजिक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. लकी मी, जिन लोगों ने मेरे साथ ज्वाइन किया था उसमें से मेरा एक फ्रेंड बन गया था. हिज नेम वाज वी वर ऑल वेरी गुड फ्रेंड्स, लाइक द होल बैच. आई एम स्टिल इन टच विद अ लॉट ऑफ दोज पीपल जिन्होंने मेरे साथ ज्वाइन किया था फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस. सो देर वॉज दिस बॉय कॉल्ड सिद्धांत. सो ही केम, मिलने आया. वो उसका फ्रेंड था मेरे मतलब जावा COE में, एंड मैं जो थी वो .NET COE में थी. तो कोर ऑफ एक्सेलेंस कहते हैं उसको. तो वो रजी से मिला था. रजी इज ऑल्सो अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइंड. तो सिद्धांत रजी से मिलने आया, उसने बोला कि जगह खाली है. मैं कहा यार मेरा इंटरव्यू करा दे वहाँ पर, लाइक प्रोजेक्ट के लिए भी इंटरव्यूज होते हैं, मेरा इंटरव्यू करा दे वहाँ पर. तो उसने बोला चल करवा देता हूँ. तो उसने अपनी मैनेजर को बोला, फिर मेरा इंटरव्यू हुआ एंड आई वाज सिलेक्टेड. एंड आई थिंक विद इन 6 months ऑफ मी जॉइनिंग BuildASoft आई गॉट अ प्रोजेक्ट. एंड बींग ऑन बेंच इज दी मोस्ट हॉरिफाइंग थिंग, क्योंकि यू कैन गेट अ पिंक स्लिप एनी टाइम. एंड एनी वेज हम जस्ट रिसेशन से उठे थे, सो बींग ऑन बेंच इज वुड बी द लास्ट थिंग दैट यू वॉन्ट टू बी ऑन. तो 6 months के बाद ही मेरे को प्रोजेक्ट मिल गया, एंड दैट प्रोजेक्ट वॉज गुड. तो मेरे को एज अ जावा डेवलपर ही रखा गया. आई वर्क देयर फॉर आई थिंक जॉब के बाद आई डुगू के होने तक आई वर्क देयर एज अ जावा डेवलपर. इट वुड बी लाइक 1 year, आप कह सकते हो 1 साल के करीब. एंड देन आई वेंट ऑन माई मेटर्निटी लीव. बट जब मेटर्निटी लीव पे मैं गई, वहाँ से जब वापस आई तो मेरे को जावा करने का मन ही नहीं करता था. इन एनी वेज आई ये जो 1.5 साल मैंने जावा किया भी ना, तो मुझे मज़ा नहीं आ रहा था. ऑनेस्टली मेरे को बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा था. जब मैं मेटर्निटी के बाद वापस आई, सो देर वॉज दिस गर्ल इन आर टीम सुशीला. सो सुश ने बोला कि शी पुट डाउन पेपर्स. तो आई वॉज लाइक शुश अपनी जगह पे मेरे को करवा दे यार, मतलब बात कर ले मैनेजर से, और आई वॉन्ट टू मूव इन टू डेटा बेस. सो शी सेड हाँ तुम कर भी लेती हो डेटा बेस सही सही. मैंने कहा हाँ आई वॉन्ट टू मूव इन टू डेटा बेस, एंड आई लव डूइंग डेटा बेस, आई एन्जॉय इट थरली. सो शी वॉज लाइक ठीक है मैं बात करती हूँ शशांक से. शशांक वॉज लाइक लीडिंग द डेटा बेस टीम एट दैट टाइम. तो उसने शशांक से बात की, शशांक ने मेरे से बात करी कि आना चाहती हो कि. मैंने कहा हाँ आई एम मोस्ट, आई वुड बी मोस्ट हैप्पी. एंड दैट्स हाउ आई मूव इन टू डेटा बेस. एंड आफ्टर दैट देर वॉज नो लुकिंग बैक. I enjoyed so much. That is why I say I love, you know, working with data and, you know, extracting results. We did so many amazing thing until I left my job. So job bhi maine isliye nahi chhodi thi ki mereko makeup mein jana hai. Until I was in my job, I enjoyed it and I started YouTube just for fun, side by side. I thought let's see how where it takes. And then in 2016, like मैंने job वापस join कर लिया था 2013 में. February 2013 में I joined back, and 13, 14, 15, 3 years I worked there. मेरा H1B भी लग रहा था before I left the job, but सी माई हस्बैंड हैड अ पोलैंड का प्रोजेक्ट, मेरा US का प्रोजेक्ट था. तो अगर मेरा H1B लग भी जाता, इट वुड हैव बिन डिफिकल्ट फॉर अस एज अ फैमिली टू, यू नो, टू बी एज अ फैमिली. तो प्लस बच्चा भी था. अगर हम सिंगल होते, लाइक बच्चा नहीं होता, तो आई स्टिल आई वुड हैव मूव्ड टू US अलोन. बट डुगू भी था, सो इट वॉज डिफिकल्ट. आई लेट इट डाउन कि मेरे को नहीं जाना US. आई डोंट वॉन्ट यू टू फाइल फॉर माई H1B. सो या बट देन 2016 में, सिंस आई वॉज डूइंग यूट्यूब, फिर घर के काम, पूरा मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट एंड लंच, एंड देन ऑफिस का भी काम होता था. सो माई बॉडी स्टार्टेड टू, यू नो, एक्ट आउट. बहुत स्ट्रेस हो गई थी बॉडी, मेरा BP हाई रहने लग गया था, मेरा थायराइड एलिवेट हो गया था, आई वॉज गेनिंग वेट. लाइक अभी भी मेरा सेम वेट है, बट दैट टाइम आई वॉज लाइक गुब्बारा सी बन गई थी मैं. अजीब सा शरीर जो है ना सूज जाता है, इट वॉज लाइक दैट. राइट नाउ इट इज़ वेट, दैट टाइम इट वॉज लाइक हवा. तो अजीब सी गोल मटोल सी हो गई थी मैं. सो दैट वॉज वेरी अलार्मिंग, और कॉन्स्टेंट हेडेक रहने लगा था. सो मैंने ना पहले
एक हफ्ते की छुट्टी ली जॉब से, एंड आई फेल्ट रिलैक्स्ड कि हाँ चलो जॉब नहीं है तो आई एम लाइक रिलैक्सिंग, लोगों को खिला रही थी. बट देन आई जॉइन बैक एंड यू नो थिंग्स गॉट सेम. तो देन आई डिसाइडेड, लाइक मैंने आशु से बहुत बात करी कि छोड़ दूँ क्या, क्या करूँ, समझ नहीं आ रहा. एंड ऑल्सो डुगू वॉज ग्रोइंग, तो बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें. ऑब्वियसली दिस वॉज नन ऑफ दिस जो कि आज है, इट वॉज इन ऑन माई माइंड. आई वॉज लाइक सिर्फ आई वॉन्ट पीस ऑफ माइंड. तो फिर मैंने जॉब छोड़ दिया. ऐसा नहीं है कि जॉब मुझे बहुत ट्रॉमेटाइजिंग था, देवर लाइक माई एक्सटेंडेड फैमिली हर चीज़ में मेरे को हेल्प करते थे. हमारे यहाँ वर्क फ्रॉम होम का कल्चर नहीं था, बट आई वुड टेक वर्क फ्रॉम होम. हमारे यहाँ यू हैड टू कम्प्लीट 9 hours, बट आई वुड गो टू ऑफिस एट 3 o'clock. मैं 6 बजे वापस आ जाती, लाइक 3 घंटे के लिए मैं बस ऑफिस जाती थी. सो आई वॉज मेड एक्सेप्शन एंड आई वॉज वेरी हैप्पी डूइंग ऑल ऑफ दोज. मेरे को ऑफिस जाकर बड़ी शांति मिलती थी, बिकॉज यू नो बस शांति मिलती थी. तो when I left my job, I was so sad. I cried. उस दिन जो भी मेरे पास बात करने आता था वो कहता था निधि, बस निधि नाम लिया है ना, वॉज लाइक धड़ आंसू बहना शुरू हो जाते थे मेरे. I was so unhappy that day, the day I left my job. It was अभी भी सोच के मुझे लिटरली मेरे आँखों में पानी आ गया है, बिकॉज I would still go back to my job. I loved it so much and it was something that I really enjoyed. And plus I think job is so much better than doing YouTube or business, because you have to work from 9 to 5 or 9 to 6 or 9 to 8 also. And but after that you have peace of mind. You can just leave your work in office. Ek baar dabba band to fir kaam khatam. Next day only you will start with the same work. Unless koi issue fasta hai. And issue jo hai bahut kam hi fasta hai. Aisa nahi hota ki har roz issue fasa hua hai. So job is so much better and still you will get paid at the month, at the end of the month. So but in YouTube, I mean, you have to work your ass off. आपको हर रोज़ सोचना है कि क्या हम नया डालें कि हमारी audience engage हो. Views गिर रहे हैं, पैसे नहीं आ रहे हैं. I started earning in 2019 from YouTube. तो YouTube is difficult. It's not हलवा. ऐसे लोग सोचते हैं ना कि अरे हम आज हमने वीडियो बनाना शुरू करा, आज से हमारा वीडियो वायरल हो जाए. बहुत रेयर केसेस होते हैं. तो फॉर वो रेयर केस बनने के लिए आपको कंटेंट भी बहुत रेयर डालना पड़ेगा, अमेजिंग सा कंटेंट डालना पड़ेगा. दैट डजंट हैपन एंड यू लर्न व्हेन यू आर ऑन द जॉब. लाइक हर जॉब के साथ में, वेदर इट्स यूट्यूब और योर एक्चुअल जॉब, यू लर्न इट ऑन द गो. सो यू नो I feel YouTube is very very risky and I feel YouTube is just like any other business. जैसे अगर आप CA हो या डॉक्टर हो तो आपको कॉन्स्टेंट एफर्ट डालने पड़ते हैं कि आपका बिजनेस चलता रहे. सेम इज़ कि आपको कॉन्स्टेंट एफर्ट डालने पड़ेंगे कि आपका यूट्यूब का बिजनेस चलता रहे, या फिर फॉर दैट मैटर एनी बिजनेस चलता रहे. एंड यूट्यूब इज़ वेरी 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 हार्ड वर्क. लाइक यू हैव टू बी कंसिस्टेंट, यू हैव टू प्रोड्यूस गुड, अच्छा कॉन्टेंट होना चाहिए, पीपल शुड इंगेज टू योर कॉन्टेंट, प्लस इतना कॉम्पिटिशन अब आ गया है. तो या अगर कोई मुझसे पूछेगा YouTube और जॉब, आई वुड ऑलवेज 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 से जॉब, बिकॉज देर इज़ सो मच ऑफ पीस ऑफ माइंड. द अमाउंट ऑफ टेंशन बिजनेस में है उतना जॉब में नहीं है. देर आर टेंशंस बट उतना नहीं है. लाइक अनलेस योर बॉस इज़ बैड, अनलेस यू वॉन्ट टू स्विच एंड हो नहीं रहा है, दोज आर द टेंशंस दैट यू हैव व्हेन यू हैव अ जॉब. बट इन बिजनेस एवरी सिंगल डे इज़ एन एफर्ट. एवरी सिंगल डे यू हैव टू थिंक कि मेरा बिजनेस सस्टेन करेगा कल या नहीं, कहीं बंद तो नहीं हो जाएगा. दैट इज़ द अमाउंट ऑफ ट्रामा दैट एवरी बिजनेस मैन हैज़ टू गो थ्रू. एंड फॉर मी इट्स लाइक डबल द ट्रामा, बिकॉज यूट्यूब भी है और कफ्स एंड लैशेज भी है. सो टेंशन होती है यार, प्रोडक्ट्स नहीं बिके तो क्या होगा. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट डिड माई हस्बैंड सपोर्ट मी फ्रॉम द वेरी स्टार्टिंग. आई थिंक मैं ये सब कुछ कर ही नहीं पाती अगर मेरे हस्बैंड मुझको सपोर्ट नहीं करते, बिकॉज यू नो you need support. Even if you are a man, you need support of your wife. If you are a wife, you need support of your husband. If you are single, you need support of your family. Aap akela नहीं कर पाओगे, बिकॉज एट सम पॉइंट और द अदर यू नीड पीपल टू वाउच फॉर योर डिसीजंस. यू नीड पीपल हुड से कि नहीं, गो ऑन, वी आर बिहाइंड यू. सो फ्रॉम द वेरी स्टार्टिंग आई वुड से, फ्रॉम द डे आई स्टार्टेड माई जॉब, ही वॉज ऑलवेज वेरी सपोर्टिव. ही नेवर सेड कि नहीं मत जॉब करो, ही नेवर सेड कि जॉब छोड़ दो, ही नेवर सेड दैट. ही सेड तुम देखो, इफ़ यू थिंक कि लीविंग द जॉब इज़ अ राइट डिसीजन, गो फॉर इट. इफ़ यू थिंक कि यू वॉन्ट टू कंटिन्यू, कंटिन्यू इट. आई विल नॉट से कि लीव द जॉब. ही नेवर सेड दैट. एंड देन जब बिजनेस भी मैंने स्टार्ट किया, हाँ ही वॉज नॉट इंटरेस्टेड इन माई बिजनेस, ही इज़ नेवर इंटरेस्टेड इन माई बिजनेस. वो कभी भी कोई राय नहीं देते, कुछ सपोर्ट मतलब हेल्प नहीं करते, बट ही इज़ लाइक वीर तुम बढ़े चलो. दैट इज़ हाउ ही इज़.
नेक्स्ट आई मूव ऑन टू द फैमिली क्वेश्चंस बिकॉज अ लॉट ऑफ यू गाइज यू नो वांटेड टू नो अबाउट माय मैरिज एंड यू नो एवरीथिंग अबाउट दैट. I'll take my marriage a little while later. But उसके पहले कुछ questions हैं, जैसे was there any problem you faced from your in-laws side in starting YouTube? So guys, my in-laws didn't know about my YouTube until I think 2019, जब मेरे को अच्छे पैसे आने लग गए थे. अच्छे पैसे आए थे 15-20,000 रुपये आने लग गए थे YouTube से. तब तक मैंने उनको बताया ही नहीं था कि मैं videos बनाती हूँ या क्यों करती हूँ जो मैं करती हूँ. So I mean until मेरी activities जो है बाकी चीज़ों को hinder नहीं कर रही हैं, तब तक I don't think किसी को कोई problem होगी. तो yeah, next I'm going to take all the questions about my marriage because that was the most asked question. So yes, I got married at 19 and a lot of you guys also asked me कि क्या मैंने 19 पे शादी कर ली तो मैं बाद में शादी करनी चाहिए थी, पहले मुझे मेरे गोल्स अचीव कर लेने चाहिए थे, या फिर मैं पढ़ाई में अच्छी नहीं थी क्या जो कि मैंने यू नो शादी कर ली. सो ऐसा कुछ भी नहीं था. ठीक है, सबसे पहली चीज़, आई गॉट मैरिड एट 19. आई वॉज इन माई थर्ड सेम एंड फर्स्ट टू सेम में आई स्कोर्ड वेरी वेल. लाइक मेरी लाइफ में मैंने इतने मार्क्स स्कोर नहीं करे थे जितने मैंने अपने ग्रेजुएशन में करे हैं. सो फॉर योर रेफरेंस, मेरे 10th स्टैंडर्ड में 78% था एंड 11th स्टैंडर्ड में मेरा 77% था. आई वॉज नॉट द ब्राइटेस्ट ऑफ ब्राइट स्टूडेंट, बट आई वॉज लाइक काइंड ऑफ एन एवरेज स्टूडेंट हु न्यू थिंग्स. मेरे को पढ़ाई में ज़्यादा मन नहीं लगता था, बट आई यूज टू बी वेरी वेरी अटेंटिव इन माई क्लास एंड उतना ही मेरे लिए काफ़ी होता था बिकॉज वंस आई अंडरस्टूड द थिंग्स एज अ चाइल्ड, आई कुड जस्ट यू नो मेरे को पढ़ाई की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती नहीं थी. सो आई वॉज वेरी वेरी अटेंटिव इन माई क्लासेज, स्कूल की क्लासेज, एंड टिल आई थिंक 9th एंड 10th में मैंने सिर्फ मैथ्स की ट्यूशंस ली थी और साइंस और केमिस्ट्री की ली थी, मतलब फिजिक्स और केमिस्ट्री की ली थी, बट टुवर्ड्स द एंड लाइक जनवरी फरवरी में जाकर के ली थी. अदरवाइज मैं सिर्फ और सिर्फ मैथ्स की ट्यूशंस लेती थी 9th और 10th में. एंड आई मीन हमारे टीचर्स बहुत अच्छे थे. अगर आप झांसी के हो यू वुड नो सेंट फ्रांसिस वॉज और मे बी इज, आई डोंट नो अभी करंट सिचुएशन, बट सेंट फ्रांसिस वॉज द बेस्ट स्कूल फॉर गर्ल्स. आई वॉज इन एन ऑल गर्ल्स स्कूल, सो आई हैड द बेस्ट टाइम ऑफ माई लाइफ मेरी स्कूल लाइफ में. दैट वॉज द बेस्ट पार्ट ऑफ माई लाइफ. सो आई वॉज an average student who knew things, जो कि पढ़ना कम चाहती थी, and I was very you know सुनकर देखकर मैं जल्दी सीख जाती थी. सो इसीलिए मुझे ज़्यादा पढ़ाई की ज़रूरत नहीं पड़ी. सो when I went to college, वहाँ पर the environment was very very different. सब लोग पढ़ते रहते थे. Like exam आया नहीं कि सब पढ़ना शुरू कर देते थे, which was very unlike me. मैं exam के time पर भी एकदम last moment पर पढ़ती थी, but क्योंकि सब पढ़ रहे हैं, आपके आजू बाजू सब पढ़ रहे हैं, मेरा ग्रुप जो था कॉलेज में वो सबसे ज़्यादा पढ़ाकू ग्रुप था, तो वो तो और एक महीने पहले से तैयारी करना शुरू कर देते थे. So you obviously get influenced with the type of company you are in. So मैं भी पढ़ाई करने लग जाती थी and me and my friend Srishti, हम दोनों combined studies करते थे. You must have seen her in some of my vlogs also. तो हम दोनों combined studies करते थे, हम पढ़ते थे, खूब गप्पे लड़ाते थे, फिर थोड़ा सा पढ़ते थे, फिर खूब गप्पे लड़ाते थे. But trust me guys, I think my methods of studying were amazing because Srishti scored, like Srishti के first semester में 60-65% थे, आई मीन 60s में थे, एंड इन फाइनल सेमेस्टर वी स्टार्टेड स्टडिंग आफ्टर सेकेंड ईयर, तो इन फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर शी स्कोर्ड 84%. सो आई फील लाइक आई वॉन्टेड टू टेक क्रेडिट ऑफ दैट बिकॉज हम दोनों साथ में पढ़ते थे. तो पहले मैं पढ़ती थी, मैं समझती थी, फिर मैं सृष्टि को समझाती थी जैसे कि मुझे अच्छे से समझ में आ जाए, और सृष्टि को होता था कि कोई उसको पका पकाया दे दे तो वो मैं समझाती थी उसको, उसको समझ में आ जाता था, एंड देन हम दोनों के अच्छे मार्क्स आ जाते थे. सो दैट इज़ हाउ वी यूज टू स्टडी. एंड इन कॉलेज आई वॉज लाइक थर्ड और सेकेंड टॉपर इफ आई रिमेंबर इट करेक्टली. मेरे हर सेमेस्टर में 80+ आए हैं एक्सेप्ट फॉर माई थर्ड सेम, जिस सेम में मेरी शादी हुई है, उस सेम में सबके ही मार्क्स बहुत गंदे आए थे बिकॉज दैट सेम वॉज वेरी डिफिकल्ट. सबसे डिफिकल्ट सब्जेक्ट थर्ड सेम में थे एंड ऑल्सो मार्किंग बहुत डिफिकल्ट हुई थी. आई स्कोर्ड 72 सेम में एंड द हाइएस्ट स्कोर वॉज 76%. सो यू कैन इमेजिन कि वो पर्टिकुलर सेमेस्टर ही डिफिकल्ट था. सो ऐसा नहीं कि मैं पढ़ाई में बेकार थी इसलिए मैंने जल्दी शादी कर ली, नहीं. आई गॉट मैरिड बिकॉज मेरे और मेरे हस्बैंड में थोड़ा सा एज डिफरेंस है. सो मी एंड माई हस्बैंड, हमारे में अराउंड 5.5 ईयर्स का एज गैप है, एंड मेरे हस्बैंड जो है वो मेरे दीदी के देवर हैं. सो एंड ऑल्सो देर वॉज नो कास्ट चेंज, रिलीजन चेंज, और इवन सरनेम चेंज फॉर दैट मैटर. मेरा सरनेम कटियार शादी से पहले भी था, शादी के बाद भी था. हाउएवर बिकॉज ऑफ दैट एज डिफरेंस थोड़ा सा प्रॉब्लम आई शादी में, बिकॉज फ्रॉम माई हस्बैंड साइड
you know, they were not agreeing to it because of the age gap. Now my husband was 25, I was 19, like 25, 24 and a half, and I was 19, and he was already in his job. So unke liye obviously ladki waisi dekhi ja rahi thi. So क्योंकि उनके लिए लड़की देखी जा रही थी, दैट इज़ वाई वी हैड टू गेट मैरिड. अदरवाइज हम थोड़ा सा एक दो साल रुक कर फिर शादी करते. बट या दैट वॉज हाउ इट वॉज. एंड फॉर ऑल दोज हु वर आस्किंग कि कैसे मनाया सबको, तो माई फादर इज़ प्रिटी कूल फॉर विद दैट. लाइक मैंने उनको बताया कि पापा ऐसे ऐसे करके है, आई वॉन्ट टू गेट मैरिड टू हिम. ही वॉज लाइक ओके हम बात करते हैं. मेरे पापा गए, उन्होंने बात करी, थोड़ा सा बातचीत करने में ऐसा वैसा हुआ, एंड देन सब लोग मान गए. उसके बाद फिर बस हो गई. तो आज वॉज लव कम अरेंज इफ यू कैन से. बट द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट वॉज कि मैं कॉलेज में थी लखनऊ में, माई हस्बैंड वॉज इन जॉब इन गुड़गांव. सो हमको 3 साल अलग रहना पड़ा. फिर गुड़गांव से वो नोएडा शिफ्ट हो गए थे 2009 में. तो या हमको 3 साल, 2.5 साल करीब वी हैड टू लिव दैट वेज. एंड मैं हमेशा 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 सेमेस्टर के पहले घर आ जाती थी बिकॉज आई यूज टू फील सो ओवरवेल्म्ड. तो जब भी मेरा सेमेस्टर आने वाला होता था ना, तो उसके एक हफ्ते पहले मैं घर आ जाती थी और सेमेस्टर के 2 दिन पहले वापस जाती थी बिकॉज बहुत गंदा माहौल हो जाता था हॉस्टल का. हॉस्टल वॉज नॉट द बेस्ट पार्ट ऑफ माई लाइफ. आई डोंट वॉन्ट टू रिमेंबर माई हॉस्टल कॉलेज डेज, हॉस्टल डेज एज मच. बट येस, आई स्कोर्ड अ लॉट इन माई कॉलेज टाइम. सो दैट इज़ जस्ट अ प्लस पॉइंट. अदरवाइज आई डिडंट हैड द बेस्ट टाइम इन माई कॉलेज बिकॉज स्पेसिफिकली माई हॉस्टल लाइफ. मैं पहले अपने गोल्स अचीव कर लेती एंड देन शादी करती. तो यू नो देर इज, आई पर्सनली फील वट एवर डिसीजन्स आई टुक इन माई लाइफ वर्कड फॉर मी. अगर मैं तब शादी नहीं करती तो फिर मैं जा कर के 25-26 में तो करती शादी. वंस यू गेट मैरिड नो, थिंग्स चेंज ड्रास्टिकली फॉर मी. जब आप 25-26 के होते हो, यू आर काइंड ऑफ मेच्योर्ड. यू फाइंड इट डिफिकल्ट टू अडेप्ट टू पीपल अराउंड यू. एंड आई वॉज 19, आई वॉज लिटरली अ किड, सो आई कुड हैव अडेप्टेड टू एनी बडी और एनी वेयर. तो वो अडेप्शन वाला जो फेस था ना, वो मेरे लिए काफ़ी क्विक हो गया, पहली चीज़. दूसरी चीज़ यह है कि लाइक आई डोंट थिंक आई लेफ्ट एनी स्टोन अनटर्न्ड. मेरे को जो अचीव करना था वो मैंने शादी के बाद भी कर लिया, बच्चे के बाद भी कर लिया. एंड आई फील हैविंग अ किड अर्ली और मैरिज अर्ली हेल्प्ड मी बिकॉज नाउ आई एम फ्री. अभी मुझे सोचना नहीं है ना कि अरे यार मेरी शादी हो जाएगी फिर मेरे को थोड़े दिन नहीं करना पड़ेगा ये काम, वो नहीं करना पड़ेगा. एंड ऑल्सो अगर मेरी शादी नहीं हुई होती तो फिर आई थिंक द होल पाथ वुड हैव बिन डिफरेंट. लाइक ये सारी चीज़ें शायद एग्जिस्टेंस में ही नहीं आती, यू नो टाइमलाइन. तो आई वुड हैव बिन लाइक डूइंग स्टिल माई जॉब. पता नहीं जॉब लगी भी होती कि नहीं, और जॉब कर रही होती है कर, तो फिर मैं हो सकता है किसी का बाहर की कंट्री में सेटल्ड हो चुकी होती अभी. सो यू नो थिंग्स वुड हैव बिन टोटली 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 डिफरेंट अगर मैं शादी बाद में करती. सो आई पर्सनली फील वट एवर इवेंट्स हैपन इन माई लाइफ हैपन फॉर गुड, एंड इट्स ऑल डेस्टिनी दैट इट हैपन्ड. एंड क्योंकि शायद जो कुछ आज होना है ये सब कुछ होना था. सो दैट इज़ वाई आई स्ट्रांगली बिलीव इन डेस्टिनी. काफ़ी सारे लोगों ने पूछा है कि आपने हस्बैंड को कैसे कन्विंस किया. यू सेड यू फॉट विद हिम बिकॉज ऑफ यूट्यूब, देन हाउ डिड यू कन्विंस. तो अदर थिंग वॉज कि यूट्यूब जब मैंने स्टार्ट किया, आई डिडंट टेल माई हस्बैंड. आई डोंट नो वाई आई डिडंट टेल हिम. एंड उसके बाद व्हेन ही गॉट टू नो अबाउट इट, ही लिटरली, वी लिटरली फॉट, लाइक गंदी वाली लड़ाई हुई थी. बट आई सेड आई वॉन्ट टू डू दिस एंड आई विल डू दिस. आई डिडंट लिसन टू हिम, आई कंटिन्यू डूइंग इट. एंड जब आप करते रहते हो ना, व्हेन पीपल स्टार्ट सीइंग रिजल्ट्स फ्रॉम इट, वो ऑटोमेटिकली यूज्ड हो जाते हैं. एंड देन यू नो इतना फ़र्क नहीं पड़ता. सो मुझे कन्विंस करने की ज़रूरत नहीं पड़ी. थिंग्स दैट आई हैव टू डू, चाहे वो कोई भी चीज़ हो. तो इसीलिए आई नेवर कन्विंस्ड हिम दैट आई वॉन्ट टू डू दिस. आई वॉज लाइक आई हैव टू डू दिस, आई डू इट नो मैटर वॉट. सो आई स्टार्टेड माई यूट्यूब इन 2015 व्हेन आई वॉज स्टिल डूइंग माई जॉब. 2015 में जून में मैंने पहला वीडियो डाला था. अगेन आई वुड से डेस्टिनी. सो फेसबुक यूज़ करती थी मैं तब, तो इंस्टाग्राम भी यूज़ नहीं करना आता था. आता क्या, इंस्टाग्राम के बारे में पता ही नहीं था, तो फेसबुक ही यूज़ करते थे हम बस. तो फेसबुक पे देयर इज़ माई कॉलेज, लाइक स्कूल की क्लासमेट थी, शी पोस्टेड अबाउट फैब बैग. शी लिव्स इन मुंबई, तो उसने फैब बैग के बारे में पोस्ट किया. बस लाइक ये क्या चीज़ है. उसके बारे में गूगल किया, गूगल करके मुझे यूट्यूब पे लेके गया. यूट्यूब पे आई स्टार्टेड वॉचिंग वीडियोज एंड देन आई लैंडेड ऑन कोमल नारंग्स माई हैप्पीनेस. मैंने उसके वीडियोज देखे, आई लाइक हर पर्सनैलिटी अ लॉट. बैक देन शी वॉज लाइक वेरी करिज्मेटिक एंड आई थिंक अ लॉट ऑफ अस सब्सक्राइब्ड फॉर हर पर्सनैलिटी दैन फॉर हर कॉन्टेंट. सो आई लाइक हर कॉन्टेंट, आई लाइक हर पर्सनैलिटी. आई स्टार्टेड वॉचिंग अदर यूट्यूबर्स, आई यूज टू वॉच अ लॉट ऑफ वीडियोज. देन आई डिसाइडेड कि यार दिस इज सच अ फन थिंग टू डू एंड दिस इज लाइक क्रिएटिवली सो सैटिस्फाइंग.
ड्राइंग ऑल्सो. सो आई सेड आई विल ऑल्सो क्रिएट माई वीडियोज. लाइक आई इमीजिएटली डिडंट थिंक. मैंने एक दो लोगों को सजेस्ट किया पहले कि ये काम करो, ये बहुत अच्छा होता है. 2015 में पीपल हु वर नॉट डूइंग एनीथिंग आई सजेस्टेड देम कि यूट्यूब चैनल बनाओ एंड पुट कॉन्टेंट ऑन इट एंड इट माइट लीड यू अर्निंग समथिंग. कैसे होता है वो तो पता भी नहीं था, और तब तो इतनी डिटेल्स और इन्फॉर्मेशन अवेलेबल. जितना आपको पका हुआ खाना मिल रहा है ना यूट्यूब पे आजकल कि वीडियोज़ ऐसे बनाओ, वीडियोज़ को ऐसे ग्रो करो, ये करो वो करो, तब कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं थी. सो एवरीथिंग वॉज हिट एंड ट्रायल. मेरे को थंबनेल को थंबनेल कहते हैं ये तक नहीं पता था. सो आई कन्विंस्ड टू पीपल, दे डिडंट अग्री टू इट, देन आई वॉज लाइक फक इट, मेरे को खुद से करना है अपना. तो मैंने अपना चैनल स्टार्ट कर दिया. इनिशियली आई वॉज नॉट वेरी कंसिस्टेंट. मैं जैसे महीने में दो तीन वीडियोज़ ही डाल पाई थी. देन आई गॉट एन ई मेल फ्रॉम अ सब्सक्राइबर हु एक्चुअली आई थिंक मेरे 15 कुछ सब्सक्राइबर थे. शी सब्सक्राइब टू मी एंड शी मेल्ड मी, निधि यू हैव एन अमेजिंग पर्सनैलिटी. आई वॉज मेकिंग कॉन्टेंट इन इंग्लिश एंड शी इज़ फ्रॉम साउथ ऑफ इंडिया. सो शी मेल्ड मी कि निधि योर पर्सनैलिटी इज़ रियली गुड एंड यू शुड कंटिन्यू मेकिंग वीडियोज. लाइक ओके ओके, दैट वॉज अ ह्यूज बूस्ट एंड अ ह्यूज मोटिवेशन. हैविंग जस्ट 15 सब्सक्राइबर्स एंड समबडी टेलिंग यू दैट यू शुड कंटिन्यू मेकिंग वीडियोज इज लाइक वाओ. एंड वी बोथ हैड अ लॉट ऑफ थिंग्स इन कॉमन. लाइक आई गॉट मैरिड एट 19, शी गॉट मैरिड एट 19, एंड द डिफरेंस बिटवीन हर हस्बैंड एंड हर सेल्फ वॉज ऑल्सो सिमिलर एज माइन, एंड यू नो देर वर अ लॉट ऑफ सिमिलैरिटीज. सो वी कनेक्टेड इमिजिएटली. सो या एंड देन आई स्टार्टेड माई यूट्यूब एंड I honestly didn't expect anything from it until I enrolled for AdSense. तो मैंने जून में स्टार्ट किया था. नवंबर और दिसंबर में जा कर के मैंने AdSense के लिए अप्लाई किया, बिकॉज तब जाके मुझे समझ आया था कि अच्छा अर्न करना है तो फिर ये काम भी करना पड़ेगा. सो आई एनरोल्ड फॉर दैट AdSense. आज की तारीख में तो यू हैव टू गेट 4000 आवर्स एंड ऑल दोज थिंग्स, बट तब ऐसा कुछ नहीं होता था. आप जैसे ही एनरोल करोगे AdSense के लिए आपको इमिजिएटली पैसे बनना शुरू हो जाते थे. बट तब उतना पैसा जल्दी बनता भी नहीं था ना, बिकॉज तब यूट्यूब पर एड्स भी इतने नहीं होते थे जितने आज के डेट में होते हैं यूट्यूब पैड्स. तो आई अर्न लाइक सबसे पहला जो मेरा $100 है ना वो 2016 में जाके कहीं हुआ था. आई बिलीव मेरे 100 सब्सक्राइबर ही आई थिंक साल भर जाकर हुए थे. एंड आई स्टार्टेड अर्निंग लाइक पहला वाला जो चेक आया था मेरा वो 2016 एंड के करीब ही आया था, बिकॉज तब जो है मैं काफ़ी कंसिस्टेंटली ऑलमोस्ट हर रोज़ वीडियो डालने लग गई थी. सो मेरे को 2016 के एंड में पहले 7000 आए थे. तो या दैट वॉज माई फर्स्ट यूट्यूब इनकम. एंड ऑब्वियसली इट वॉज नॉट अ लॉट बिकॉज आई वॉज अर्निंग अ लॉट फ्रॉम माई जॉब एट दैट टाइम. सो बहुत ज़्यादा नहीं था, बिकॉज खर्चे उससे ज़्यादा हो जाते हैं यूट्यूब पे. जब आप ब्यूटी कॉन्टेंट बनाते हो आपको कॉन्स्टेंटली प्रोडक्ट्स खरीदने पड़ते हैं, ये वो करना पड़ता है. तो इस वजह से मेरे पास पैसे तो उतने नहीं थे, बट हाँ हस्बैंड से मांग लेती थी कि खरीदना है तो दे दो. तो ही वॉज लाइक हर महीने 5000 रुपये मुझसे ले लेना अपने यूट्यूब के नाम पर. सो दैट्स हाउ आई यूज टू डू इट. इट वॉज अ बिग डिसीजन टू लीव माई जॉब विदाउट एनी अदर परमानेंट सोर्स ऑफ इनकम. सो येस इट वॉज, बिकॉज वेन यू आर अर्निंग फॉर अ गुड पीरियड ऑफ टाइम एंड देन सडनली वो सोर्स ऑफ इनकम आपका कट डाउन हो जाता है ना, यू फील अ लिटिल बिट हैंडीकैप्ड. सो फॉर 3-4 months अंटिल यू नो आई स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट लॉन्चिंग माई ओन बिजनेस, आई वॉज लाइक यार कुछ तो करना पड़ेगा. बट टाइम यू स्टार्ट लर्निंग थिंग्स है ना. मैं इतने वीडियोज़ देखती थी हर चीज़ के कि आई कैन गेट बेटर, और यूट्यूब पे इतना डेटा अवेलेबल है ना दैट यू डोंट नीड टू एनरोल फॉर एनी क्लासेस और एनीथिंग. आप खुद से भी सीख सकते हो, और आपको बहुत सारी इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी चाहिए. आज की डेट में अगर आपको मेरा थंबनेल अच्छा लगता है दैट इज़ बिकॉज आई एम स्पेंडिंग मनी ऑन क्रिएटिंग माई थंबनेल. आई एम पेइंग फॉर द टूल जो कैनवा में यूज़ करती हूँ. आई एम पेइंग 1000 rupees पर मंथ सो दैट आई कैन एक्सेस एवरीथिंग फ्रॉम दैट टूल, एंड मैं उसको यूज़ करके आई कैन क्रिएट अमेजिंग यू नो थंबनेल्स. सो दैट इज़ हाउ आई एम क्रिएटिंग गुड थंबनेल्स. एंड अगर आपको मेरी एडिटिंग अच्छी लगती है दैट इज़ बिकॉज आप जब दूसरों को देखते हो ना थिंक ऑफ कि अच्छा ये पोर्शन बड़ा अच्छा सा था, हाउ कैन आई अचीव दिस पोर्शन इन माई पर्टिकुलर वीडियो एंड ट्राई टू रेप्लीकेट दैट थिंग, एंड दैट इज़ हाउ आई मे बी हैव मॉडिफाइड माई एडिटिंग. A very small story, let me just share that with you guys, and I'm probably sure ki aapko sare ke sare answers wahan pe mil jayenge. So I started in 2016 when I left my job. So I felt that void ki meri life mein na kuch kami hai. I was just doing YouTube and it was very very boring for me. To maine socha ki main product sell karna start karungi. I started selling Colourpop first. To Colourpop main wahan se mangwati thi and then I used to sell, pre-order lekar ke fir order karti thi and then I used to sell. Then uske baad maine kya kiya, Colourpop ke baad kyunki mera ek do baar customs aa gaya to
फिर मेरे को लगा यार कस्टम्स आने के बाद मैं इतने कम रेट पे बेच रही हूँ तो फिर तो मेरे को प्रॉब्लम होगी ना. तो फिर आई स्टार्टेड सेलिंग ओरिफ्लेम. ना ओरिफ्लेम वॉज डिफिकल्ट फॉर मी बिकॉज आई कॉन्ट कन्विंस पीपल टू बाई माई प्रोडक्ट्स ऐसे फेस टू फेस. तो इसीलिए आई गेव अप ऑन ओरिफ्लेम एंड देन आई स्टार्टेड सेलिंग अफोर्डेबल मेकअप. तो सबसे पहली बार जब मैंने प्रोडक्ट्स बाय करे थे वो मैंने HR और स्विस ब्यूटी से कहा बाय करे थे. एंड समबडी आज मी कि आपको HR या स्विस ब्यूटी का कॉन्टैक्ट कैसे मिला, तो इंडिया मार्ट पे आपको सब कुछ मिल जाता है. देयर वर फ्यू क्वेश्चंस अबाउट माय मैन्युफैक्चरर एंड ऑल दोस थिंग्स दैट आई एम नॉट गोइंग टू आंसर बिकॉज ऑब्वियसली दैट इज़ लाइक अ वेरी इंटीग्रल पार्ट ऑफ माई होल बिजनेस. सो आई एम नॉट गोइंग टू आंसर दैट. बट येस आई एम गोइंग टू टेल यू वेर आई स्टार्टेड फ्रॉम इंडिया मार्ट. और इंडिया मार्ट पर आपको सारी चीज़ें मिल जाती हैं दैट टू लोकेटेड इन योर सिटी. सो दैट इज़ माई स्टार्टिंग पॉइंट एंड दैट इज़ हाउ आई स्टार्टेड. सो वहाँ से मुझे स्विस ब्यूटी और HR वालों का नंबर मिला एंड वहाँ से जा कर के मैं सामान लेकर आई. नाउ यू मस्ट बी लाइक अरे सब कुछ कितना ईजी है, सब कुछ कितना अच्छे से चल रहा है, शी इज़ अर्निंग गुड, यू कस कप्स एंड लैशेज भी अच्छे से चल रहा है. बट ऐसा नहीं होता. यू हैव टू वर्क रियली रियली हार्ड इन द बिगनिंग. आज भी अगर मैं ऑफिस जाऊँगी आई कैन डू थिंग्स फ्रॉम पैकिंग टू प्रोडक्ट निकाल के पैकेट बनाना टू कस्टमर केयर टू एवरी डैम थिंग बिकॉज आई डिड इट माई सेल्फ. हर सैटरडे संडे मैं मार्केट जाती थी सामान लेने के लिए एंड आई स्टिल रिमेंबर आई लॉस्ट सो मच ऑफ माई वेट जस्ट डूइंग दैट. आई वॉज 68 आई केम बैक टू 58 ये काम के चक्कर में. तो मैं मार्केट जाती थी ना, जब वहाँ से वापस आती थी मेरे पास दो थैले होते थे ऐसे दोनों कंधों पर टांग करके मैं जो है मेन रोड तक आती थी जहाँ से हमें ऑटो मिलता था. क्योंकि उस टाइम पे मुझे पता नहीं था कि हम लोगों को हायर कर सकते हैं जो हमारा सामान बाहर सड़क तक पहुँचा दे. तो आई यूज़ टू कैरी 3-4 बैग एंड एक दो बार तो मेरे को रोना भी छूट गया था कि यार मैं ये क्यों कर रही हूँ. लाइक लिटरली आई फेल लाइक आई हैव नो नीड टू डू ऑल ऑफ दिस. मेरे पास अच्छा खासा लाइक माई हस्बैंड इज अर्निंग गुड. आई लिटरली डोंट हैव टू डू दिस एंड आई वॉज इन टीयर्स. बट या देर विल बी डेज लाइक दैट. बट हाँ, मैं सुबह सुबह 7 बजे निकल जाती थी घर से एंड 3-4 बजे तक मैं घर वापस आ जाती थी. एंड जिस दिन मैं स्टॉक इन करती थी उस दिन अच्छा खासा सेल आता था मेरे पास. दिस वॉज बिफोर श्रेया जैन डिड माई वीडियो. सही चल रहा था बिजनेस उसके पहले भी. सो राइट नाउ द इंटायर मार्केट में काफ़ी सारे लोग अभी भी मुझे जानते होंगे मेरे नाम से बिकॉज आई लिटरली वेंट टू ईच एंड एवरी शॉप कहाँ पे मुझे सस्ते से सस्ता मिल सकता है एंड देन आई सोल्ड प्रोडक्ट्स. लाइक लेकर आती थी फिर बेचती थी और सारा कुछ अकेले करती थी. कोई हेल्प नहीं थी. लाइक नो बडी फ्रॉम माई फैमिली और एनी वेयर वॉज हेल्पिंग मी. आई वॉज डूइंग ऑल ऑफ दिस बाय माई सेल्फ अनलेस थिंग्स एस्केलेटेड और एकदम से इतने ऑर्डर्स आने लगे. दैट वॉज द टाइम वन आई आस्क्ड अंकित टू कम इन. एंड ऑल्सो अंकित जो है वो फाइनेंस बैकग्राउंड से है. ही इज़ लाइक उसका CA का फाइनल एग्जाम छूटा हुआ है, बाकी तो उसने सारी वही पढ़ाई करी हुई है. सो ही नोज थिंग्स एंड आई डिडंट नो ऑल ऑफ दैट. मेरे को टेक्निकल पार्ट पता है. सो येस इट माई स्टडीज डिड हेल्प मी आउट इन दिस बिकॉज वैन आई स्टार्टेड आई वॉज डूइंग इट ऑल ऑन व्हाट्सएप एंड इंस्टाग्राम विच वॉज ऑब्वियसली टाइम कंज्यूमिंग. हैविंग अ फैमिली, बच्चा छोटा था मेरा उस वक्त 3 साल का था, मैं ऑर्डर्स नहीं ले सकती थी ना ऐसे फ़ोन पे. फ्रस्ट्रेट हो जाती थी कई बार मैं डुगू पे चिल्ला देती थी क्योंकि मैं फ्रस्ट्रेटेड होती थी इतनी ज़्यादा. सो वाज लाइक आई कैन नॉट डू दिस. आई नीड टू हैव अ प्लेटफॉर्म वेयर आई कैन पुट अप प्रोडक्ट्स एंड पीपल विल अपने आप से बाय. मेरा काम सिर्फ शिप करना रह जाएगा एंड दैट वॉज वॉट आई वॉज डूइंग. सो जब अनिता मिली तो उसने मुझे शॉप 101 के बारे में बताया. मैंने वहाँ पर अपना प्रोडक्ट्स लिस्ट करे एंड थिंग्स बिकेम सो मच मोर ईजियर फॉर मी. इट वॉज सो ईजी फॉर मी टू यू नो ऑर्डर लाइक टू टेक ऑर्डर्स एंड लेस टाइम कंज्यूमिंग. सो ऑब्वियसली वो सब उसी आपके जो आइडियाज़ होते हैं वो आपकी एजुकेशन पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं. अगर मैं IT से ना पढ़ी होती तो शायद मैं आज तक वो टक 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 ही कर रही होती. एंड ऑल्सो सेटिंग अप द होल स्टोर क्योंकि मुझे पता है चीज़ें कैसे होती हैं, तो इसलिए इट वॉज ईजी फॉर मी. मेरे को उतना फिगर आउट नहीं करना पड़ा. सो येस योर स्टडीज़ डज हेल्प यू अ लॉट इन वॉट एवर थिंग्स यू परस्यू. तो स्टडीज़ को हल्के में मत लो, पढ़ाई बहुत अच्छे से करनी है. ऑल्सो वॉट इफ़ योर बिजनेस फेल, तो आपकी पढ़ाई अगर नहीं होगी आपके पास तो यू नो यू शुड ऑलवेज हैव अ कंटिजेंसी प्लान. एक होना चाहिए कि अच्छा ये फेल हुआ तो आई कैन स्टिल डू दिस. अगर मेरा बिजनेस आज बंद होता है आई कैन स्टिल गो बैक टू माई जॉब. अंकित के पास वर्क एक्सपीरियंस है, ही कैन ऑल्सो ज्वाइन सम ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म. सो योर स्टडीज नेवर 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 फेल यू एंड समवेयर डाउन द लाइन दे विल ऑलवेज ऑलवेज हेल्प यू आउट. माई मोस्ट सोल्ड प्रोडक्ट हैड टू बी कफ्स एंड लैशेज के कवर पॉट्स एंड आर ब्रशेज. लाइक ब्रशेज की तो डिमांड इज़ लाइक अमेजिंग. कवर पॉट की डिमांड इज़ ह्यूज बट वी कैन नॉट यू नो कन्वर्ट इट बिकॉज हमारा
कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आ गई कवर पॉट्स में. द कंटेनर वॉज लाइक ओवर, तो हमें कंटेनर का वेट करना पड़ा बनने के लिए. देन केमिकल्स ख़त्म हो गए, फिर केमिकल का वेट करा आने के लिए. सो फाइनली आज हमारा, जब मैं ये शूट कर रही हूँ वीडियो, आज हमारा स्टॉक आने वाला है एंड होपफुली यू विल गेट द प्रोडक्ट्स वेरी वेरी सून. मैंने अभी रिसेंटली दो ऑफलाइन स्टोर्स ओपन करे हैं, वन इन सेक्टर 121 क्लियो स्ट्रीट एंड सेकेंडली जो है वो ओपन होने वाला है सेक्टर 75 गोल्फ स्ट्रीट मार्केट. सेक्टर 75 में इट्स लाइक अ वेरी बिग मार्केट, वहाँ पर होने वाला है. कफ्स एंड लैशेज नाम जो है ना वो मैंने एक इन यूट्यूब लाइव पे रखा था. सो आई डिड अ यूट्यूब लाइव एंड आई आस्क्ड पीपल कि नाम बताओ कुछ अच्छा सा, कुछ अच्छा सा, एंड वहाँ से वो पूरा कफ्स एंड लैशेज इजाद हुआ. ओके, सो देर आर अ फ्यू क्वेश्चन अबाउट कि मैं सैम्पल्स कैसे डिसाइड करती हूँ, या फिर मैं कैसे आइडेंटिफाई करती हूँ कि ये प्रोडक्ट सही है कि नहीं, या प्राइस जो मुझे मैन्युफैक्चरर लगा रहा है वो ठीक है कि नहीं है. सो देखो, प्राइस जो मुझे मैन्युफैक्चरर लगा रहा है वो तो आई कैन नेवर से इज़ राइट और रॉन्ग. हाउ एवर, एक प्रोडक्ट के लिए आई गो टू मल्टीपल मैन्युफैक्चरर्स और उसके बाद जो मुझे सबसे कम कोट करता है मैं उनसे प्रोडक्ट बनवाती हूँ. प्लस आई ऑल्सो गेट देम यू नो सैम्पल्स बनाओ, सैम्पल्स बनाओ एंड देन आई टेस्ट दो सैम्पल्स ऑन माई सेल्फ एंड देन ओनली आई अग्री टू यू नो, अगर जब तक मुझे फॉर्मूला परफेक्ट नहीं लगता तब तक मैं आगे नहीं बढ़ती हूँ. सो दैट इज़ वन थिंग. दूसरी चीज़, आई डू ट्राई आउट ऑन डिफरेंट स्किन टोन्स. तो जितने भी स्किन टाइप्स, तो जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं, फैमिली हैं, तो मैं सबको बांट देती हूँ सैम्पल्स कि भैया टेस्ट करके देख लो कैसा लग रहा है, वॉट इज़ योर फीडबैक. आई डू आस्क फॉर द फीडबैक ऑल्सो. फॉर्मूला कैसे बनता है दैट आई कैन नॉट से. आई कैन लाइक माई रोल इज इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी चेक एंड इज द फॉर्मूला राइट और नॉट. बाकी जो फॉर्मूला है वो केमिस्ट बनाता है, सो ही नोज ऑल द केमिस्ट्री अबाउट कौन सा कंपाउंड किसके साथ काम करेगा, कैसे ये स्टेबल प्रोडक्ट बन सकता है. एंड प्रोडक्ट को बनाने के बाद एक वीक के लिए उसको शेल्फ पे रखा जाता है टू सी इफ देर इज एनी चेंज इन द यू नो फॉर्मुलेशन, कुछ केमिकल्स रिएक्ट तो नहीं कर रहे एक दूसरे के साथ में, एंड देन ओनली वी गो अहेड. सो दैट इज हाउ द इंटायर प्रोसेस इज. तो सबसे पहले मैं एक सैम्पल लेकर आती हूँ कि ये मेरा बेस लाइन है, दिस इज़ व्हाट आई वांट टू मेक. देन वो उसके सैम्पल्स बनाते हैं, दे गिव द सैम्पल्स टू मी, आई चेक द सैम्पल्स, आई टेल माय फीडबैक, फिर वो चेंज करते हैं उसको, फिर मुझे सैम्पल्स मिलते हैं. तो ये वाला जो पोर्शन है कि सैम्पल्स टू एंड फ्रो, दिस कैन गो अप टू लाइक 10-15 टाइम्स ऑल्सो. जैसे कि ड्यूरालाइन का मैंने कम से कम 10 सैम्पल्स बनवाए थे, देन आई वॉज हैप्पी विद इट. सो उसके बाद आई गिव इट टू यू नो सम प्रो MUAs, मेरे कुछ फ्रेंड्स एंड फैमिलीज हैं, टू टेस्ट द सैम्पल्स. एंड वंस दे आर ओके फ्रॉम ऑल ऑफ देम, कोई कमी वगैरह नहीं बता रहा है अगर, देन आई मूव अहेड एंड यू नो आई डू द रेस्ट ऑफ द थिंग्स. सो डू यू थिंक अ 20-year-old कैन क्रिएट मेकअप? एब्सोल्युटली एनीबडी कैन क्रिएट मेकअप. इट्स जस्ट पीपल आर एक्चुअली, देर इज़ अ 13-year-old ऑन इंस्टाग्राम हु इज़ मेकिंग लिप ग्लॉसेज. सो स्टार्टिंग पॉइंट आपको देखना है कि आपका बिजनेस जो स्टार्ट कर रहे हो वो क्या है. इफ़ यू आर अ 20-year-old गर्ल हु इज़ इन टू फैशन, गो फॉर समथिंग दैट यू कैन डू इन फैशन. इफ यू आर अ 20-year-old हु इज़ इन टू मेकअप या फिर यू नो स्किन केयर, तो आप DIY स्किन केयर बना सकते हो. स्टडी अ लिटिल बिट, बहुत सारी चीज़ें यूट्यूब पे भी अवेलेबल हैं, तो आप वो भी देख सकते हो. Try it out on yourself, see if it works for you, and then you know, manufacture in large quantity. I follow at least 5 to 6 pages on Instagram who are making their own body butters, lip oils, eyelash oils, and you know, lip scrubs, lip glosses, and they're all under 20. So yes, you can start. Scrunchy ka business to aajkal itna zyada chal raha hai na. Thrift stores is one of the things. सो इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो होती है ना वो डिपेंड करती है कि आप क्या प्रोडक्ट बनाना चाहते हो. फॉर एग्जांपल मेरे लाइन में लाइक इन टर्म्स ऑफ मेकअप, माय इनिशियल इन्वेस्टमेंट वाज गुड 3-4 lakhs फॉर वन प्रोडक्ट. एंड इट इज़ ऑलवेज लाइक दैट, नो मैटर व्हाट प्रोडक्ट आई मेक, इट इज़ अराउंड 3-7 lakh के बीच में, डिपेंडिंग ऑन द क्वांटिटी दैट आई एम मेकिंग. सो क्वांटिटी का बहुत ज़्यादा खेल होता है व्हेन इट इज़ इन मेकअप. अगर आप लिपस्टिक बनवाते हो तो आपको 12,000 लिपस्टिक्स बनवानी पड़ेगी. अगर आप आई शेडोज बनवाते हो तो आपको 5,000 आई शेडोज बनवाने पड़ेंगे. सो दैट इज़ हाउ इट वर्क्स. एंड इसीलिए रिस्क फैक्टर इज़ वेरी हाई, बट आई हैव लाइक सम हाउ मैनेज माई रिस्क फैक्टर by asking my manufacturer कि मेरे को ना एक बार में मत दो, आप मुझे batches में दो. So what he does is कि मेरे को small batches में वो products बना करके फिर send करते हैं. So if for example if my lipsticks are out, for example my eye shadows like 9 color eye shadows हैं, so I have recently received just 250 pieces. जब मेरे ये 250 pieces ख़त्म हो जाएंगे then I'll ask my manufacturer कि भाई आप बाकी pieces manufacturer कर दो, then I get the rest next stock. So that is how I work. But that happens when you have a repo with your manufacturer. First day आप जाओगे वो पूरे 12,000 पीस आपको बना के पकड़ा देगा. सो यू नो इट्स डिफिकल्ट.
अनलेस यू हैव अ सेलिंग चैनल, आई गेस ऑलरेडी नहीं है कि आपको कहाँ बेचना है. आई थिंक मेकअप इज़ अ रिस्की बिजनेस. येस आई इन्वेस्ट री इन्वेस्ट माई प्रॉफिट्स इन माई बिजनेस कप्स एंड लैशेज फ्रॉम द वेरी स्टार्टिंग टिल टुडे. हम पैसे नहीं निकालते हमारे बिजनेस में से बिकॉज हमारे ऊपर कोई लोन नहीं है, कोई फैमिली डेट्स नहीं है. लाइक फैमिली से हमने कोई डेट नहीं ले रखा जो हमें वापस करना है. तो इस वजह से हम जो है जितना भी मेरा प्रॉफिट बनता है वो मैं वापस री इन्वेस्ट कर देती हूँ सैलरीज वगैरह माइनस करके स्टाफ की. एंड दैट इज़ वाई वी आर लिटरली हैंड टू माउथ. दैट्स हाउ वी आर स्टिल सर्वाइविंग बिकॉज जितना कॉस्ट आता है एंड जितना वेस्टेज होता है ना, इट वुड हैव बीन वेरी वेरी डिफिकल्ट अगर हम री इन्वेस्ट ना करें. एंड दैट इज़ वाई ऑलवेज टेल यू गाइज टू प्लीज सपोर्ट अस बिकॉज यू नो हम प्राइसेस जितना कम से कम रख सकते हैं ना उतना कम से कम रखने की कोशिश करते हैं सो दैट वी कैन मेक अ प्रॉफिट आउट ऑफ इट एंड ऑल्सो आप लोगों की पॉकेट पे भी हैवी ना हो. एंड या मेकिंग प्रोडक्ट्स इन इंडिया इज़ कंपेरेटिवली एक्सपेंसिव देन मेकिंग इन चाइना एंड द क्वालिटी ऑल्सो चाइना की क्वालिटी इज़ मच बेटर देन इंडिया की क्वालिटी. लाइक इन टर्म्स ऑफ पैकेजिंग, नॉट इन टर्म्स ऑफ द प्रोडक्ट, इन टर्म्स ऑफ पैकेजिंग यू विल गेट बेटर पैकेजिंग इन चाइना. तो अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर कंटेनर्स मिल जाएंगे पर इंडिया में आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है टू गेट गुड कंटेनर्स. दैट्स द प्रॉब्लम ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया. कंटेनर्स इज अ बिग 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 प्रॉब्लम. द टेक्निकलिटीज बिहाइंड स्टार्टिंग अ बिजनेस, एंड यू स्टार्ट अ बिजनेस ना यू विल ऑटोमेटिकली नो. हाउ एवर इफ़ यू डोंट नो आप एक CSA मिलो, ठीक है. अगर आपका ऑफलाइन बिजनेस है तो आपको इतनी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है. ट्राई टू टेक जितना कैश मनी ले सकते हो लो, अकाउंट में कम से कम अमाउंट लो. एंड अप टिल 20 लाख आपको GST वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है. बट आई वुड स्टिल रिकमेंड कि बिजनेस स्टार्ट करने के पहले एक बार एक CSA मिल लो. ही विल जस्ट टेल यू ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ द बिजनेस कि क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए, टैक्स कैसे फाइल करना है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. एंड देन यू विल हैव मोर क्लैरिटी. ऑब्वियसली आई एम नॉट द राइट पर्सन टू आंसर दिस क्वेश्चन बिकॉज मेरा फाइनेंस बैकग्राउंड नहीं है. येस वी डू कंपेयर प्राइसेस विद द प्रोडक्ट इन द सेम रेंज. फॉर एग्जाम्पल जब मैंने 4 कलर लॉन्च किया तो 4 कलर जो भी ऑलरेडी मार्केट में हैं आई शेडोज, तो हमने चेक किया कि उनका क्या प्राइस है. या फिर आई लाइनर लॉन्च किया तो मार्केट में क्या है उनका क्या प्राइस है. उस टाइम पर जब हमने लॉन्च किया था तो मार्केट में कलर आई लाइनर्स थे ही नहीं, सो वी वर नॉट श्योर कि हमें क्या प्राइस रखना है. फॉर अ लॉट ऑफ प्रोडक्ट्स वी आर लाइक कि वी नो दिस इज़ गुड एंड वी नो कि हम इतनी बड़ी रेंज निकाल रहे हैं, बट वी आर नॉट श्योर कि अगर हम इसका प्राइस 50 रुपये भी ऊपर रखेंगे तो क्या ये बिकेगा कि नहीं बिकेगा. बिकॉज पीपल इमिजिएटली स्टार्ट कंपेयरिंग अस टू मार्स और स्विस ब्यूटी, विच इज़ नॉट द आइडियल सिचुएशन बिकॉज मार्स और स्विस ब्यूटी के प्रोडक्ट्स इंडिया में तो मैन्युफैक्चर होते ही नहीं हैं एंड दे डोंट मैन्युफैक्चर इन सच लो क्वान्टिटी. तो अगर मैं उनकी जितनी क्वान्टिटी अगर लॉन्च करने लगी और जहाँ वो बनाते हैं वहाँ लॉन्च बनाने लगी तो फिर आई कैन ऑब्वियसली ब्रिंग द कॉस्ट मच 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 डाउन. बट सिंस आई डू manufacture in India, I would recommend you guys to please compare our products and the prices with products that manufacture in India. Obviously, we don't match up to their packaging, but still, the quality-wise product अंदर क्या है वो तो आप compare कर ही सकते हो ना उन सारे brands से जो brands India में manufacture करते हैं. You know, Nykaa हो गया या फिर K-Beauty हो गया, they all manufacture in India. So, yeah, you can compare us to those. So that was my last question and with that we complete this Q&A. I hope you guys enjoyed it because मैं constantly पिछले 1.5 घंटे से बोल रही हूँ. मैं literally थक चुकी हूँ और थोड़ा थोड़ा सा चक्कर भी आने लगा है continuously बोलते बोलते. But I enjoyed this and I opened up to a lot of things, especially my marriage because I don't know, I'm not very comfortable talking about it for some reason, but yes, I opened up to that as well. So yeah, I hope you guys liked this video. Agar achha laga hai na to like kar dena, subscribe kar dena, and I will see you guys in my next one. By the way, today is 29th of July and we only have 1 video left, and kal ka jo video hoga na bahut hi dhamakedar hoga and something you would not have expected. Like aap log mujhse pooch rahe ho, बोल रहे हो कि मुझे करना चाहिए, बट आई हैव बीन लाइक टालोइंग इट फॉर द मोस्ट अमाउंट ऑफ टाइम. बट आई एम सो हैप्पी फॉर टुमारोज वीडियो. सो येस, लाइक दिस वीडियो और वेट करो कल के वीडियो का. एंड विद दैट, अभी कल का क्यों, आज 30 है ना. आई मीन येस, आज ओ आई एम स्टिल लेफ्ट विथ 3 videos, 29, 30 and 30. वन आई वॉज लाइक मेरे पास 2 ही वीडियो बचे. ओफो चलो कोई नहीं. सो या कल का वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाला है. सो सी यू टुमारो एंड बाई.